रशीद ऑटोज डेरा बका, इंटरनेशनल कंपनी का ऑयल जिक X1000 20W50 इकोनॉमी, इसका ग्रेड API CD SF 4 लीटर पैक, ख़ास तौर पर ट्रैक्टर के इंजन के लिए इसको इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको अच्छा रिज़ल्ट देगा। और इंटरनेशनल कंपनी का ऑयल ZIC X1000 C50 इकोनॉमी, इसका ग्रेड API CD 4 लीटर पैक, ख़ास तौर पर ट्रैक्टर के इंजन के लिए और गर्मियों का बेहतरीन ऑयल, प्लीज़ इसको इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह अच्छा रिज़ल्ट देगा। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।